बकवास सबसे गंदा कैरेक्टर इसीलिए इतना इंटरेस्ट है कड़ूस है कड़वा जिंदगी से उठ चुका है टू प्ले एन इंस्पेक्टर इन द शो एंड योर कैरेक्टर नेम सिटी कबीर ओके सो हाउ चैलेंजिंग इज इट फॉर यू टू प्ले एन इंस्पेक्टर इन द शो Any new character that you're trying to pursue is challenging, but more so with this, because you need to take care of certain protocols. As an inspector, assistant commissioner of police, all of us have a preconceived notion ke kis tarah hoga. You have seen JTPs on stream, real SPs, I'm not talking about enactments. So, uske hisab se, how is body language will be, what authority ke? Take care of those things. But having said that, challenging hai, lekin utna interesting bhi, utna entertaining bhi hai. Khud ke liye aisa role play karna. I think har ek bacche ke liye ek fantasy hoti hai na, main bada police officer banna. To mujhe wo karne mein milta hai, mujhe to bahut. To aapne kuch practice kiya hai usse pehle to get in the skin of the character? I met some police officers. I've had the good fortune to meet a very good few in the past. Kuch logon se mila. Just to make sure ke How do you sit? How do you hold your car? What is the protocol when you, your seniors come? For a crime branch officer, how he is supposed to conduct himself in this case? What's the confidence? Thodi bachi. Jo ek game ki tarah bhi hoti hai, maza bhi aata hai karne mein. Apart from that, our writer is amazing. He has given me everything to the point. I just have to. Right, a message to your fans. To watch the show, to keep watching. You guys have been around for a long, long time. I'm not going to disappoint you with this time. You're going to have a lot of bloody fun watching. Jay, if you could tell us something about your character. I'm playing Pratik Swaika. I'm Bhagyashree Trisha's parents who survived. And how is this? कैरेक्टर की इस पूरी फैमिली की लाइफ बदल जा रही है बहुत बहुत इंटरेस्टिंग कैरेक्टर है बहुत वॉलेटाइल कैरेक्टर है बहुत ही डायनामिक कैरेक्टर है और जितना टेलीविजन मैंने देखा है या सुना है मुझे नहीं लगता कि इतने डायनामिक कैरेक्टर्स कंसीव भी किए जाते हैं बिकॉज जनरली टी वी में एक यूनी डायमेंशनल कैरेक्टर्स होते हैं कि ये आप गुड बॉय बैड बॉय गुड गर्ल बैड गर्ल गुड मदर इन लॉ बैड मदर इन लॉ और तीन तीन चार चार साल तक आप उसी ढंग पे चलते रहते हैं यू नो एक बहुत ही यूनी डायमेंशनल कैरेक्टर्स होते हैं टीवी में बट दिस कैरेक्टर नॉट जस्ट माइन बट द एंटायर कास्ट इज सो वॉलेटाइल सो डायनेमिक हर सीन एक नया इमोशन हर दिन एक नया लेवल ऑफ परफॉर्मेंस इट इज़ सच अ चैलेंज मतलब दिन में आप पाँच सीन करने के बाद यू आर सो एग्जॉस्टेड बट सो सेटिस्फाइड कि What wonderful scenes we have done! Today. So very interesting character. Talking about the character roles which you've essayed so far, be it kis desh mein, bade achhe lagte hain. They have been dynamic in their own way, but this character is very distinguished. You know, yes. You go to see. See, I'll tell you what. Writer ek drawing banata hai kagaz pe, jo ek character hota hai. उसमें कैसे रंग भरने और उसको कैसे डेवलप करना है वो एक एक्टर उसी के लिए आपके टैलेंट को सराहा जाता है या आपके आपके टैलेंट को राइट ऑफ कर दिया जाता है तो लकीली जिस तरह के मुझे रोल्स मिले चाहे वो किस देश में ऋषभ रामपाल था जो एकदम बहुत ही इंटरेस्टिंग नेगेटिव था वो किया उसमें अपने जितनी भी मेरी जो एक डेडिकेशन थी एज एक्टर वो डाली उसका रिवॉर्ड्स भी बहुत मिले विक्रम अगेन टोटली डिफरेंट फ्रॉम ऋषभ रामपाल एंड प्रतीक स्वाइका अगेन वेरी डिफरेंट फ्रॉम विक्रम और ये एज एन एक्टर मैं कॉन्शियसली एक मेरा डिसीजन होता है कि जो मैंने रोल किया है मैं अगला रोल उससे डायमेट्रिकली डिफरेंट करूँगा बिकॉज दैट्स हाउ यू रीइन्वेंट योरसेल्फ यू कैन नॉट गो फॉर टू इयर्स ऑन अ सेट डेली डूइंग द सेम थिंग्स यू नीड टू कीप रीइन्वेंटिंग योरसेल्फ तभी ऑडियंस का भी इंटरेस्ट अपने आते हैं कि अच्छा अब ये किया अच्छा अब वो किया अच्छा अब ये किया सो मेरा एक कॉन्शियस डिसीजन होता है कि हर कैरेक्टर जो है वो डिफरेंट होगा एंड दिस वन इज़ वेरी चैलेंजिंग प्रतीक स्वाइका लॉर्ड ऑफ रिशा इज़ आई थिंक इट्स गोना बी वन ऑफ द मोस्ट फैबुलस एंड मोस्ट चैलेंजिंग
role, I think, which I will see in my life. It's wonderful playing with Pratik Swag. If you could mention a USP of your character. ये कैरेक्टर ऐसा है जो स्वायका परिवार का हेड है ये जो स्काइन ये एक ऐसा कैरेक्टर है जो पूरे फैमिली को जोड़ के रखता है ही इज़ द मोस्ट डोमिनेटिंग कैरेक्टर सब बीच इट्स नॉट दैट ही इज़ द एल्डेस्ट बिकॉज इज लाइक हायरार्की में लावण्य स्वायका जो मेरी बड़ी बहन जो राजेश लेकर मैं प्रतीक स्वायका उनसे छोटा और मेरे से छोटे एक और मेरे भाई हैं बट इसका कैरेक्टर का डायनामिज्म और मैग्नेटिज्म इतना है इज़ लार्जर इन लाइफ का है इससे ये पूरी फैमिली को ऐसे जोड़ता है और पूरी फैमिली लुक्स अप टू हिम फॉर दैट स्ट्रेंथ बहुत कंपैशनेट है अपनी फैमिली के लिए लेकिन कुछ ऐसी चीज़ बर्दाश्त भी नहीं करेगा कि जो इसके विल्स और फैंसीज के अगेंस्ट बहुत वल्नरेबल है बहुत सॉफ्ट स्पोकन है बहुत सॉफ्ट स्पॉट है लेकिन उतना ही एग्रेशन और उतनी ही वॉलेटैलिटी भी है सो मतलब सीन जैसे है कि एक ही पैराग्राफ में जहाँ वल्नरेबिलिटी से चिल्लाने तक को पहुँच जाता है सो इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग कैरेक्टर इफ यू कुड टॉक समथिंग अबाउट यू नो योर रैप विद द को एक्टर्स भाग्यश्री इन पर्टिकुलर राजश्री सचदेव यस यस एज आई सेड पहले भी कि एक एक्टर बहुत ही ब्लेस्ड फील करता है जब उसके को एक्टर उस कैलिबर के सीन करने में अच्छा करें तो आप एक तरफ से परफॉर्मेंस करते जाएँ और सामने से वो रिटर्न इक्वली स्ट्रॉन्ग ना है तो वो सीन गिर जाते हैं एंड वंडरफुल एक्टर्स भाग्यश्री काफ़ी टाइम बाद आ रही हैं लेकिन उतनी ही झील है उतनी ही डेडिकेशन है राजेश्वरी फैबुलस परफॉर्मर ओवर द ईयर्स वी ऑल सीन व्हाट शी इज कैपेबल ऑफ तो बहुत मज़ा आ रहा है ये सीन्स करने में क्योंकि सीन करते हुए आप चाहे 3 घंटे सीन में लगाएं लेकिन थकावट के साथ साथ जो मज़ा आता ना कि यार ये जब आएगा तो बढ़िया आएगा तो दैट इज़ वेरी सैटिस्फाइंग अ मैसेज टू योर फैंस एंड द रीडर्स ऑफ tellyshakar.com फैंस के लिए तो मेरा एक मैसेज है कि मैं बहुत हम्बल फील करता हूँ यार जब भी कोई आर्टिकल लिखा जाता है मेरे बारे में या कुछ अच्छा बोला जाता है मतलब मुझे कभी कभी थोड़ा ऑकवर्ड हो जाता है कि यार ऐसा क्यों बोला जा रहा है मेरे बारे में आई एम जस्ट अ रेगुलर गाय जो कोशिश करते हैं अच्छा काम करने की तो थैंक यू सो मच आप लोगों ने इतना प्यार किया कि यू मेक इट वर्थ वाइल्ड एंड आई विल मेक श्योर कि मेरा हर रोल जिसमें आप मुझे देखेंगे इक्वली चैलेंजिंग और इक्वली इंटरेस्टिंग होगा एंड आई विल ट्राई टू कीप ऑन डूइंग गुड वर्क फॉर यू थैंक यू सो मच फॉर योर एप्रिसिएशन